Greetings of the day. I, Chavi Gupta, welcome you all in today's session. In the previous session, we were doing cell organelles, and we have done endoplasmic reticulum, ribosomes, Golgi complexes or Golgi apparatus, mitochondria. Now we will carry forward with some new organelles. That is, first is your blastids. Now, what do you mean by blastids? Blastid is basically a Greek word means plastic cast, that means formed or molded. Means उसमें कोई चीज़ form की गई है या आपने उसे किसी और shape में mold किया है. The term blastid was given by Haeckel in 1866. Blastids are the largest cell organelle found in plant cells only. It is only found in plant cells. Please remember this point. They are spherical or discoidal in shape and are enclosed by two membranes. Spherical is sphere shape, discoidal ki disc shape mein and are enclosed by two membranes like aapka mitochondria. Here we also have two membranous structure. Inside a plastid, two different regions are clearly visible. Aapko plastid ke andar do regions dikhne hain. One is grana and second is stroma. Now see the structure, understand it carefully. Now see, this red color structure is your stroma, which is known as matrix. Please try to compare this matrix with a mitochondrial matrix. Dono hi surface area provide karate hain aur kuch nahi karate. Okay, mitochondria humne usse matrix likha tha, yahan pe hum ise stroma likh rahe hain. Okay, now you can see this disc like structures arranged parallelly to each other. मीन्स एक डिस्क के ऊपर सेकेंड, सेकेंड के ऊपर थर्ड, थर्ड के ऊपर फोर्थ, फोर्थ के ऊपर फिफ्थ, जिसको आपने नेम दिया ग्राना. ओके, सो दिस सिंगल डिस्क लाइक स्ट्रक्चर, अगर आप सिंगल डिस्क की बात करते हैं, एक ही पाइल की बात करते हैं, एक ही स्फेयर की बात करते हैं, दैट स्फेयर इज विथ थैलेकॉइड. बट जब थैलेकॉइड सारे आपस में अरेंज होंगे एक दूसरे के ऊपर, इट इज़ नोन एज ग्राना. ओके, now then you can see that these grains are interconnected with each other with a line. That line is known as stroma lamellae. Now you can see we have said two membrane, that is inner membrane and outer membrane structure. Now what is a grana? Grana are membranous flattened discoidal sac piled over each other. See, पाइल्ड ओवर ईच अदर मीन्स कि आपने हर एक थैलेकॉइड को एक के ऊपर एक रखा हुआ है, देन वो ग्राना फॉर्म हो गए. मीन्स जो सिंगल डिस्क है दैट इज योर थैलेकॉइड, एंड जब इन डिस्क को, इन थैलेकॉइड्स को आपस में आपने अरेंज किया एक के ऊपर एक, देन इट इज फॉर्म ग्राना. नाउ व्हाट इज ग्राना? दे कंटेन क्लोरोफिल नीडेड फॉर फोटोसिंथेसिस. हम सब ने पढ़ा है that plants perform photosynthesis, basically green plants perform photosynthesis. So in green plants they contain chlorophyll molecules, so these chlorophyll molecules are inside your grana. Okay, so they are called the kitchen of the cell. So grana are called the kitchen of the cell, or you can say that plastids are the kitchen of the cell. Okay, and mitochondria are the powerhouse of the cell. Now, stroma is a matrix of the plastid in which lies a grana. Grana कहाँ पर है? Stroma के अंदर वो space, वो कौन सी space है? That is your matrix, and उस matrix को हमने क्या बोला है? Stroma. Now, plastids contain their own DNA and ribosomes. Plastids के पास अपना DNA like your mitochondria. Mitochondria के पास भी अपना DNA था अपने ribosomes से. Okay, तो same way में plastids के पास भी अपना DNA और अपना ribosomes है. That is, they have their own protein synthesizing machinery. Ribosomes अपने हैं तो अपने आप protein synthesize करेंगे, protein synthesize करेंगे because उनके पास ribosomes हैं. Okay? Now, what are the types of plastids? We are discussing about plastids. We have three different types of plastids. Now, what are they? First is your chloroplast, leucoplast and then chromoplast. Basically, हम जो plastids का क्लासिफिकेशन कर रहे हैं वो बेसिस है उनका कलर, कि किसके पास कौन सा कलर है. लाइक हम क्लोरोफिल की बात करते हैं, क्लोरोफिल क्या ग्रीन कलर का पिगमेंट है, वो ग्रीन कलर का पिगमेंट किसकी वजह से? क्लोरोप्लास्ट की वजह से. दैट इज ऑल बिकॉज ऑफ क्लोरोप्लास्ट. नाउ आपने पोटैटो देखा है, पोटैटो कौन से कलर का दिखता है? आउटर कवरिंग नहीं, इनर साइड. वो आपका सम वॉट वाइटिश भी दिखता है, सम वॉट येलोइश भी दिखता है, बट हम सब वाइटिश में कंसिडर करते हैं. दैट वॉज ऑल बिकॉज ऑफ ल्यूकोप्लास्ट.
कलरलेस प्लास्टिड है विच स्टोर स्टार्च, एंड आपको पता है पोटैटो के अंदर स्टार्च बहुत ज़्यादा होता है, लाइक योर राइस उसके अंदर भी स्टार्च बहुत ज़्यादा होता है, प्रोटीन एंड लिपिड्स को अपने अंदर स्टोर करता है। क्रोमो बेसिकली जो आपका क्लोरोप्लास्ट आया वो क्रोमो से ही आया है, या यू कैन से कि क्लोरो से क्रोमो आया, एनी वे कैन बी पॉसिबल। क्रोमोप्लास्ट क्या करता है, ग्रीन और वाइट के अलावा, मतलब कलरलेस प्लास्टिड और ग्रीन के अलावा जो भी कलर होगा वो कौन देगा, क्रोमोप्लास्ट, बिकॉज द वर्ड क्रोमो मीन्स कलर। ओके, सो येलो और रेड कलर प्लास्टिड्स हैं आपका जो फ्लावर्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, लाइक आपने देखा है कि फ्रूट्स कलरफुल होते हैं, आपके फ्लावर्स कलरफुल होते हैं, दैट वॉज ऑल बिकॉज ऑफ क्रोमोप्लास्ट। इफ यू थिंक दैट अ मैंगो, आपने सबने आम भी सुना है, आम भी क्या है, ग्रीन कलर की दिखती है, बट जब वो मैच्योर हो जाती है, राइप हो जाती है, उसका कलर चेंज हो जाता है, दैट मीन्स जब वो ग्रीन कलर की है दैट इज क्लोरोप्लास्ट कंटेनिंग। बट धीरे धीरे ये क्लोरोप्लास्ट जब राइप हो जाता है, मतलब आपका फ्रूट राइप हो जाता है, तो ये क्लोरोप्लास्ट क्रोमो में कन्वर्ट हो जाता है एंड आपके फ्रूट का कलर चेंज हो जाता है। आई होप दिस इज क्लियर टू यू, टाइप्स ऑफ प्लास्टिड्स। नाउ वी विल सी फंक्शंस ऑफ प्लास्टिड्स। नाउ व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ प्लास्टिड्स, क्लोरोप्लास्ट आर फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनेल्स, फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनेल्स हैं। द क्लोरोफिल प्रेजेंट इन देम ट्रैप सोलर एनर्जी फॉर द पर्पज ऑफ सिंथेसाइजिंग फूड फॉर द प्लांट्स। सोलर एनर्जी को ट्रैप करेगा क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट में क्या है क्लोरोफिल, तो क्लोरोफिल सोलर एनर्जी को ट्रैप करेगा, फूड सिंथेसाइज करने में हेल्प करेगा। ल्यूकोप्लास्ट फूड प्रोडक्ट्स को स्टोर करेगा एंड कलरलेस प्लास्टिड है, लाइक स्टार्च प्रोटीन एंड लिपिड्स। क्रोमोप्लास्ट क्या करेगा, कलर प्रोवाइड कराएगा फ्लावर्स को एक्सेप्ट ग्रीन एंड कलरलेस, ओके दैट इज येलो ऑरेंज रेड, ओके विच अट्रैक्ट्स इंसेक्ट्स फॉर पॉलिनेशन, जो क्या करेंगे इंसेक्ट्स को पॉलिनेशन के लिए अट्रैक्ट करेंगे। नाउ वी विल हैव अ लुक फॉर अ वीडियो विच एक्सप्लेन ऑल दिस प्लास्टिड्स एंड द स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोप्लास्ट, ओके जस्ट अ मिनट। नाउ वी वर गोइंग टू लुक एट द स्ट्रक्चर्स ऑफ क्लोरोप्लास्ट ओवर हेयर। Now see, these are the this is the structure of your plastids, or you can say it as a chloroplast over here. Now the space enclosed by inner membrane, you can see outer membrane, then inner membrane, and inner membrane के अंदर तो yellow color का space है, लाइट येलो कलर का स्पेस है, दैट इज योर स्ट्रोमा। सो इनर मेम्ब्रेन के अंदर जो स्पेस है दैट इज योर स्ट्रोमा। नाउ ईच डिस्क इज कॉल्ड थैलाकॉइड, यू कैन सी द एरो, आप एरो देखिए ब्लैक कलर का, जहाँ पे थैलाकॉइड लिखा है वहाँ पर सिंगल एरो इंडिकेट किया गया, सिंगल डिस्क पे, दैट मीन्स वो थैलाकॉइड को इंडिकेट कर रहा है। बट जो सर्कल बना हुआ है एंड थ्री डिस्क आपस में इंक्लोज की गई है, देन उसको उन्होंने क्या बोला है, ग्राना बोला है। Now, present only plastids can present only in plant cells. Plastids can be of two types: chromoplast, colored plastids having pigments,
ल्यूकोप्लास्ट कलरलेस और वाइट हैव देयर ओन डीएनए एंड राइबोसोम्स. नाउ इन्होंने सिर्फ दो ही तरह की बताई है, बट एक्चुअली वी हैव थ्री, बट वो थर्ड वाली आपकी क्लोरो से क्रोमो और क्रोमो से क्लोरो में कन्वर्ट हो गई है. ओके नाउ जस्ट अ मिनट. नाउ अवर नेक्स्ट सेल ऑर्गेनेल इज वैक्यूल्स. नाउ वैक्यूल्स यू कैन सी द स्ट्रक्चर ऑफ अ प्लांट ऑफ अ सेल्स. आई एम नॉट सेइंग दैट इट इज अ प्लांट सेल और एनिमल सेल, जस्ट अ नॉर्मल सेल. इफ यू सी दैट इट इज अ सेल मेम्ब्रेन, देन अ पर्पल कलर ड्रॉप, एंड देन इनसाइड अ बिग ग्रीन ड्रॉप, बिग ग्रीन सर्कल. इट इज नोन एज अ वैक्यूल एंड द मेम्ब्रेन ऑफ वैक्यूल इज नोन एज स्टेनोप्लास्ट. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ अ वैक्यूल. बेसिकली वैक्यूल्स आर नॉन लिविंग नॉन साइटोप्लाज्मिक सेल. ऑर्गेनेल्स नॉन लिविंग है, साइटोप्लाज्मिक सेल नहीं, साइटोप्लाज्मिक नहीं है. मीन साइटोप्लाज्म के अंदर आता है बट साइटोप्लाज्म में कंसिडर नहीं किया जाता सेल ऑर्गेनेल. नाउ दे आर फ्लूइड फिल्ड इन मेम्ब्रेन बाउंड स्पेस इन द साइटोप्लाज्म. फ्लूइड फिल्ड है, मेम्ब्रेन बाउंड स्पेस है साइटोप्लाज्म के अंदर, एंड दिस मेम्ब्रेन इज कॉल्ड योर टोनोप्लास्ट. नेक्स्ट, इन अ प्लांट सेल एज मच एज 90% ऑफ द वॉल्यूम इज ऑक्यूपाइड बाय अ सिंगल वेल सिंगल वैक्यूल. बेसिकली क्या होता है, प्लांट सेल और एनिमल सेल में एक डिफरेंस है वैक्यूल के कंसिडरेशन में, दैट इन प्लांट सेल आपका बहुत सारे वैक्यूल्स कंबाइन होके एक लार्ज सिंगल वैक्यूल बनाते हैं, जिसकी वजह से 90% वॉल्यूम आपका सेल में वैक्यूल ऑक्यूपाई कर लेता है. सो इसकी वजह से क्या होता है, आपके जितने बाकी सेल ऑर्गेनेल्स हैं वो कॉर्नर्स में शिफ्ट हो जाते हैं. मीन्स जो सेल मेम्ब्रेन है आपके इस प्लांट सेल की, उसके कॉर्नर्स पे सेल ऑर्गेनेल्स शिफ्ट हो जाती हैं. ओके, बट एनिमल सेल में छोटे छोटे वैक्यूल्स होते हैं और नहीं भी हो सकते, इट डिपेंड्स ऑन. बट एक्चुअल में प्लांट सेल के अंदर एक सिंगल वैक्यूल होता है, जिसकी वजह से आपकी बाकी सेल ऑर्गेनेल्स कॉर्नर्स पे शिफ्ट हो जाती है, एंड दिस कॉर्नर्स आर नोन एज पेरिफेरी. ओके, इट ऑक्यूपाइज द सेंट्रल पार्ट ऑफ द सेल, देयरफॉर द न्यूक्लियस एंड अदर सेल ऑर्गेनेल्स आर पुश्ड टुवर्ड्स द पेरिफेरी. पेरिफेरी मीन्स इट कॉर्नर्स की तरफ शिफ्ट होने स्टार्ट हो जाती है. नाउ द फ्लूइड ऑफ द वैक्यूल इज कॉल्ड सेल सैप. जो वैक्यूल के अंदर जो फ्लूइड है उसे हम क्या बोलते हैं, सेल सैप. सो इट कंटेन्स, सेल सैप में क्या है, बेसिकली सारे न्यूट्रिएंट्स हैं, शुगर्स हैं, अमीनो एसिड्स हैं, प्रोटीन्स हैं, मिनरल्स एंड मेटाबॉलिक वेस्ट है. इन अ सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म लाइक अमीबा द फूड वैक्यूल कंटेन्स द फूड आइटम्स दैट अमीबा हैज कंज्यूम्ड. नाउ व्हाट इट सेज दैट, हमने अमीबा पढ़ा था, अमीबा में हमने क्या पढ़ा था कि उनके पास वैक्यूल नहीं है बट फूड वैक्यूल और कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल था. व्हाट इज फूड वैक्यूल एंड कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, एक्चुअली में फूड वैक्यूल में फूड आइटम आता है जो भी वो खा रहे हैं, सो उसी के थ्रू उन्होंने जो डाइजेस्ट करना है करके देन जो वेस्ट मटेरियल निकलेगा वो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल के थ्रू भी निकलेगा, बिकॉज दे डोंट हैव एनी सेल ऑर्गेनेल्स प्रॉपरली. इन सम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म स्पेशलाइज्ड वैक्यूल्स ऑल्सो प्ले इंपॉर्टेंट रोल इन एक्सपेलिंग एक्सेस वेस्ट एंड सम वेस्ट फ्रॉम द सेल. Now what are the functions of vacuole? Vacuoles are meant for the storage of food, water and other substances. They help in the elimination of excess water from the cell. Because आपको पता है plant में अगर excess water होगा तो stomata open हो जाएगा, तो उससे osmolarity maintain होगी. So this is known as osmoregulation and maintains internal pressure of the cell. Now first we will see the difference between plant cell and animal cell, then we will see the video on vacuoles. Now what is the basic difference between plant cell and animal cell, which is very much important for you. Now first is size. Animal cell में size generally छोटा होता है, plant cell का size generally बड़ा होता है. आपका cell wall animal cell में absent होती है, plant cell में cell wall present होती है, and किसकी बनी होती है, cellulose की बनी हुई होती है. vacuoles plant cell के अंदर बहुत बड़ा होता है, single होता है and centrally located होता है, बट एनिमल सेल के अंदर प्रेजेंट होगा तो स्मॉलर साइज होगा और बहुत सारे नंबर्स में होगा. प्लास्टिड्स एनिमल सेल में एब्सेंट है, प्लांट सेल में प्रेजेंट है. सेंट्रोसोम बेसिकली आपका डीएनए, आप जो आप हेरिडिटरी इन्फॉर्मेशन होते हैं उसके रिगार्डिंग होता है. नाउ पोजेसिव सेंट्रियोल्स एंड सेंट्रोसोम एनिमल सेल में होता है, प्लांट सेल में सेंट्रियोल्स एंड सेंट्रोसोम्स एब्सेंट होते हैं. गॉल्गी बॉडीज आपका बहुत सारा होता है, हाईली एलैबोरेट होता है, न्यूक्लियस के पास होता है एनिमल सेल में,
बट हमने पढ़ा था कि प्लांट सेल में गॉल्गी कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स की फॉर्मेशन चेंज हो जाती है एंड वो सिंगल होता है, दैट इज दिक्टियोसोम। स्टोर्ड फूड आपका ग्लाइकोजन की फॉर्म में होता है एनिमल सेल में, बट प्लांट सेल में वो स्टार्च की फॉर्म में स्टोर होता है। न्यूक्लियस आपका सेंटर में प्रेजेंट होता है एनिमल सेल के, बट यहाँ पे पेरिफेरी में शिफ्ट हो जाता है प्लांट सेल में। क्यों? क्योंकि आपका वैक्यूल का साइज बहुत बड़ा है। नाउ वी विल हैव अ वीडियो ऑन वैक्यूल्स। नाउ वी विल सी अ वीडियो ऑन वैक्यूल्स। Now see, vacuole is a fluid filled structure. Now it is surrounded by a membrane, that is your tonoplast. You can see this is a plant cell basically in which the vacuole size is very large. Therefore the organelles, that is pink color organelle, aapka green color organelles, orange color ke organelles jo nucleus ke around hai, wo sab periphery pe shift ho gayi, corner pe shift ho gayi hai, okay? Now this is the structure of a plant cell that you need to draw in your notebooks, but before that just look, have a look on the structure of a plant cell. Now on the center part you have a vacuole, now then a purple color part which is known as a nucleus, then a blue color part in the nucleus is your nucleolus, then the outer covering is your nuclear envelope, then you have a cell wall, okay? Now then beyond the nucleus you have endoplasmic reticulum and all the organelles float in cytoplasm. Now above that you have mitochondria, then this is green color structure is your chloroplast, aapka mitochondria ke saath jo hai. Now next is also your chloroplast. Now cell wall ke next layer aapki plasma membrane hai, then peroxisomes hai. Now it is similar to dictyosomes, don't confuse with that. Now Golgi apparatus आपका parallelly arranged है, ribosomes आपका freely float कर रहे हैं, you can see dots, spherical dots like structures. Now this is a plasmodesmata. Plasmodesmata basically आपका junction है between two cell walls. हमने पढ़ा है कि cell wall आपस में connected होती है, so जो ये cell walls आपस में connected होती है तो cell walls में भी तो material transfer होना चाहिए, that is all because of plasmodesmata. This is the structure of a plant cell. Now that is what we have seen in vacuoles. This is a video for vacuoles. Now we will see a video of animal cell which explains you all the concept that we have studied over here. Just a minute. That's all for today. Thank you. Please do copy all these notes before so that you can get a better understanding. Thank you.